नमस्कार सबको। ये एक और नेम प्लेट है, ये अभी पुणे जा रहा है बन के यहाँ से। देख सकते हैं इसमें वाइट पे गोल्डन फिनिश है। बहुत सारी जगहों पे रैपर लगा हुआ है, रैपर हटेगा तो और एक ग्लो करेगा। इसमें मैं लाइट जला के आपको दिखाता हूँ। कुछ ऐसा दिखता है लाइट जलने के बाद, ये देख लीजिए। ठीक है, ये इस तरह का दिखेगा। उम्मीद करते हैं आपको पसंद आया होगा। आप भी इसके लिए हमको ऑर्डर कर सकते हैं। थैंक यू।